बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। दिस इज़ लाइबा अली खान, स्टूडेंट ऑफ मास्टर्स ऑफ इस्लामिक स्टडीज़, एंड आई विल बी मॉडरेटिंग दिस अवेयरनेस एंड एजुकेशनल सेशन। टुडेज़ वेबिनार इज़ ऑर्गेनाइज टू स्पीक अबाउट एन इंटेंसिव डिसिप्लिन ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ इन द फील्ड ऑफ सोशल साइंसेज, एस्टैब्लिश्ड इन बहरिया यूनिवर्सिटी एट 2021। And after 6 successful intakes of M Islamic programs, we are now offering admissions in B Islamic studies. This session has been arranged to discuss about the Islamic perspective towards contemporary issues. I have with me experienced faculty members, senior lecturers, Sir Musa Lakhani and Ms. Sabu Fatima. Welcome, ma'am. Welcome, sir. Thank you. Thank you for joining. Sir, I would like to begin with you. What is the B Islamic Studies program? Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Salatu wassalamu ala Rasulihil Kareem, Amma ba'd, A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajeem, Bismillahir Rahmanir Raheem. Thank you for inviting us over here for this wonderful session. BS Islamic Studies is an intensive program that is designed based on the new HEC policy, which requires the program to be not just based on the disciplinary courses, but also interdisciplinary and multidisciplinary. So where the students would be studying the Arabic language or the Quran or Seerah and other things, they would also be introduced to mathematics, artificial intelligence, computer sciences and information technology. So this course is 131 credit hours with 46 courses on board. And ma'am, what are the aims and objectives of this program? Bismillahir Rahmanir Raheem, Allahumma salli ala Muhammadin al-Nabiyyil Ummiyyi wa ala alihi wa sallim taslima. Thank you, Laiba, for asking a very important question. The main aim of this program is to create scholars with valuable and practical knowledge about Islamic philosophy, principles, teachings and foundations with their concepts, who will make them able to guide individuals and society in living their life according to the need of era and Islamic teachings. If I add furthermore objectives in this regard, so attaining maximum benefits from Quran, Sunnah and global human experiences, then analyzing worldwide religion, their cultures, traditions, customs and norms, and bringing harmony among Islam and other culture, civilization, religion and traditions, bringing harmony in them by identifying the commonalities. Aur ek aur important baat jo main yahan add karna chahungi ki students ki akhlaqi, zehni, nafsiyati tarbiyat aur zehni nashwonuma is taur par karna कि हम माशरे को अच्छे अफराद फराहम कर सकें, उनके अंदर पेशेंस, उनके अंदर हारमनी, दूसरों की अंडरस्टैंडिंग, दुनिया में जितने मज़ाहिब हैं उनके हवाले से उनकी ब्रीफ एक आप समझ लें बैकग्राउंड, सब चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग विद रेफरेंस, इट्स आर एम टू इंट्रोड्यूस आर बी एस प्रोग्राम। इंशाल्लाह। सर, एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, व्हाई शुड स्टूडेंट्स सेलेक्ट बहरिया यूनिवर्सिटी? has a lot to offer obviously on campus, but what we could see is ke jahan par ye campus situated hai, it's the prime location, it's center of the city, where the amenities are available and the transport, the public and the private transport easily available, so it's accessible to students first. And when on campus, there are a lot of different facilities available which we'll be talking about further inshallah. Lekin research ke hawale se, labs ke hawale se, and if you talk about academics, faculty, staff, it is all accommodating. So that's why Bahria University, since it's being one of the leading universities in Pakistan and it goes into the international ranking as well, so it's one of the reasons why it could be one of the desirable locations for students. MashaAllah. Ma'am, lekin students jo hain wo bachelor in Islamic studies program ye kyun choose karenge? BS program provides an Islamic perspective regarding different aspects of life. It could be your personal life, your family life, responsibilities, duties. It could be your societal affairs as well, and your economic system, your state and heritage as well. It will enable students to have an Islamic view. हमारे यहाँ BS Islamic Studies के हवाले से एक अमूमी कॉन्सेप्ट है कि इस्लामियात है तो इसमें क्या स्कोप है और हम पढ़ के क्या करेंगे, क्योंकि ये फिर हमारे पास एक आ जाता है कि जी स्किलफुल जो है वो सब्जेक्ट्स को हम क्यों नहीं इलेक्ट करें बनिस्बत इस्लामियात के। तो हमारे यहाँ जो क्राइटेरिया जो हम अपने बीएस इस्लामिक स्टडीज़ के प्रोग्राम में लॉन्च कर रहे हैं, हमारे यहाँ स्टूडेंट्स को एमएस वर्ड, जितनी हमारे पास फैसिलिटीज़ जो हमारे यहाँ एमएस प्रोग्राम के हवाले से होती हैं,
वो सारी हम MS वर्ड के हवाले से स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करते हैं। हम जो असाइनमेंट्स और क्विजेज उन्हें देते हैं सारी चीज़ें पोर्टल के ज़रिए होती हैं। तो वो चीज़ें जो स्टूडेंट डिफरेंट कोर्सेज करके उसमें फीसेस दे के सीखते हैं वो हम स्टूडेंट्स को अपने असाइनमेंट्स और क्विजेज के ज़रिए से ही सिखा देते हैं, और जब वो पास आउट होते हैं तो दे हैव द एबिलिटी टू रन दीज ऑल टेक्निक्स विद टूल्स विद देयर कमांडिंग। वी कैन से कि ये एक पूरा होलसम कोर्स है। यस। तो सर फिर इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है एडमिशन लेने का बिहेवियर? द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इज़ वेरी सिंपल माशाल्लाह, इट हैज़ बीन केप्ट वेरी सिंपल, बट देर आर टू थिंग्स एज फार एज द इस्लामिक स्टडीज़ इज़ कंसर्न, बिकॉज देर आर स्टूडेंट्स कमिंग फ्राम स्कूल्स और ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो मदरसा से आ रहे हैं, सो वी आर केटरिंग बोथ बेस्ड ऑन देयर ओन क्वालिफिकेशन देर दे अचीव्ड। क्योंकि जो स्कूल्स हैं उसमें इंटरमीडिएट के बाद, ट्वेल्थ के बाद, ए लेवल्स के बाद स्टूडेंट्स अप्लाई फॉर बैचलर्स, सो वी अकोमोडेट देम एज वेल, सो विद 50% मार्क्स मिनिमम दैट इज़ रिक्वायर्ड ऑब्वियसली फॉर ऑल द कोर्सेज टू गेट इन। बट ऑल्सो ऑन द अदर हैंड इफ़ द स्टूडेंट हैज क्वालिफाइड, अगर वो मदरसे से पढ़ कर आ रहा है एंड मदरसा क्वालिफिकेशन है, सो इफ़ ही हैज अचीव्ड, खासा उसने अगर कर लिया है, वो अचीव किया है, तो वो भी एक्सेस उसको देता है इस प्रोग्राम में। सो दे हैव टू गो थ्रू अ प्रोसीजर और उस प्रोसीजर के बाद दे कैन गेट इन। एंड मैम व्हाट इज़ द सिलेक्शन क्राइटेरिया फॉर एडमिशन इन द बीएस प्रोग्राम? बहरिया यूनिवर्सिटी फॉलोज मेरिट बेस्ड पॉलिसी। फर्स्ट आफ्टर फिलिंग द एडमिशन फॉर्म देयर विल बी अ टेस्ट कॉल्ड CBT, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। आफ्टर गिविंग दिस टेस्ट एंड getting passing scores in it, students will be called for interview by the faculty members. After getting successful in this interview, so you can get admission, and this is the general criteria for getting admission in any program of BUKC. Sir, university mein interview ke liye koi apne aap ko taiyar kaise kare, aise kya questions ho sakte hain jo is interview mein puche ja sakte hain? Interviews basically at Berea University we have the interview option, obviously it's a requirement, or interview mein basically we have to get face to face with the student. So what we are analyzing here that who the student is and kya karke aaya hai, what are his hobbies, interests, what are his ambitions, why is getting into this course, what he has thought about it. So as a teacher, as a faculty member, jab hum unse interact karte hain, so later on at later stage in life or during the degree we can decide as to how we should go about the student. सुनने में ऐसा लग रहा है कि जो इंटरव्यू है और जो टेस्ट का प्रोसेस है वो इतना हार्ड नहीं है इंशाल्लाह। यस, इट्स वेरी इजी इंशाल्लाह। सर, टू कंटिन्यू विद यू, भेरे यूनिवर्सिटी क्या स्कॉलरशिप्स या फाइनेंशियल ग्रांट्स जो है वो स्टूडेंट्स को ऑफर करता है, और अगर आप फी स्ट्रक्चर जो है वो समझा सकें? ओके, सो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये समझना इंतहा ज़रूरी है, बिकॉज एज फार एज दी अदर कोर्सेज आर कंसर्न, एज कम्पेयर टू अदर कोर्सेज ऑफर्ड एट BUKC कराची कैंपस में जो ऑफर हो रहे हैं, BS इस्लामिक स्टडीज़ इज़ वन ऑफ अ काइंड हियर। एक तो ये स्पेशल HEC पॉलिसी जो उन्होंने दी है उस पर बिल्कुल अपडेटेड डिज़ाइंड है, और इसका फ़ी स्ट्रक्चर कंपेरेटिवली बहुत लो है, सो यू विल हैव टू पे ओनली 34,000 एट द टाइम ऑफ द एडमिशन। सो दिस हैज़ द अदर कॉस्ट, एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट एज वेल एंड द ट्यूशन फी विच फॉर द सेमेस्टर, सो इट गोज़ डाउन लेटर ऑन इन द सेमेस्टर्स एज वेल। एंड देर आर स्पेशल स्कॉलरशिप्स फॉर दिस BS इस्लामिक स्टडीज़ कोर्स, तो 5 स्कॉलरशिप्स बेस्ड ऑन द CBT टेस्ट जो मिसने अभी बताया, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देगा, जो टॉप 5 होंगे उनको इसके अलावा भी स्कॉलरशिप्स मिलेंगे, सो दे गेट अ लोअर फेयर एज वेल। इसके अलावा वी हैव मेरिट बेस्ड स्कॉलरशिप्स, सो समबडी उसने अच्छा परफॉर्म किया CBT में, या उसके प्रीवियस रिजल्ट्स अपने बोर्ड के अंदर वो बहुत अच्छे हैं, उसकी बेस पर अगर कोई मेरिटोरियस स्टूडेंट आ जाता है एंड उसके पास थोड़ा फाइनेंसिस का इशू है डिस्पाइट ऑल दीज थिंग्स, तो उसके अलावा भी बहरी यूनिवर्सिटी हैज़ फाइनेंशियल एड इशू स्कॉलरशिप्स जो कि उसको हेल्प करती हैं टू गेट इनटू द कोर्स। सो एज शी सजेस्टेड, मिस ने अभी बताया कि मेरिट बेस्ड पॉलिसी है, तो इफ़ देर इज़ अ मेरिटोरियस स्टूडेंट बहरी यूनिवर्सिटी इज़ गोइंग टू हेल्प हिम इन ऑल द मैटर्स। साउंड्स लाइक अ वेरी गुड इनिशिएटिव। मैम, बैचलर्स में जो है वो इलेक्टिव सब्जेक्ट्स का भी ऑप्शन आता है, तो किसी स्टूडेंट को कैसे पता चलेगा कि उनको कौन सा इलेक्टिव सब्जेक्ट चूज करना है? इज देयर एनी काउंसलिंग प्रोवाइडेड फॉर इट? यस, वी डू प्रोवाइड काउंसलिंग टू आवर स्टूडेंट्स। आवर फैकल्टी मेंबर एक्ट एज मेंटोर टू गाइड स्टूडेंट्स इन दिस रिगार्ड। और जब हम शुरू में, तो हमें इंटर डिसिप्लिनरी सब्जेक्ट्स पढ़ने होते हैं, जब हम फाइनल में आते हैं तो हमें सब्जेक्ट्स इलेक्ट करने होते हैं, तो वी हैव मैरीटाइम हिस्ट्री, मैरीटाइम मुस्लिम हिस्ट्री,
मॉडर्न इकोनॉमिक्स या टेक्सुअल फिक और फैब्रिकेशन ऑफ हदीस, डिफरेंट सब्जेक्ट्स हमारे पास आते हैं जिनकी तादाद ज़्यादा है और इनमें से आपको कुछ सब्जेक्ट्स इलेक्ट करने, तो स्टूडेंट्स कैन गेट स्टक के मैं क्या लूँ. तो इसमें हमारे जो टीचर्स और फैकल्टी मेम्बर्स हैं, सो दे नेवर लीव देयर स्टूडेंट्स अलोन. सो ये दे एक्सप्लेन द होल कोर्स आउटलाइन इन फ्रंट ऑफ दैम कि इसके क्या आपके क्या बेनिफिट्स हैं या इसके पढ़ने से आपका क्या इंटरेस्ट डेवलप हो सकता है, इसके बाद इन व्हाट फील्ड कैन यू गो इजीली. तो इस पूरी एक्सप्लेनेशन के बाद या पूरी काउंसलिंग के बाद स्टूडेंट विल बी एबल टू चूज देयर इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट एंड दे कैन गेट हेल्प बाय द टीचर्स इंशाल्लाह. सर आपने अभी जो है वो रिसोर्सेज की बात की थी शुरू में, तो यहाँ पे लाइब्रेरीज या ऑनलाइन डेटाबेस इस तरह की क्या रिसोर्सेज हैं जो स्टूडेंट्स जो हैं अवेल कर सकते हैं? एक्चुअली द थिंग इज़ के बी इस्लामिक स्टडीज़ प्रोग्राम इज़ नॉट जस्ट अबाउट इन क्लास एक्टिविटीज़. सो इट हैज़ मैंडेटरी कैपस्टोन प्रोजेक्ट, इट हैज़ मैंडेटरी इंटर्नशिप, ये करना लाजमी है स्टूडेंट्स के लिए. सो ऑब्वियसली दे नीड रिसोर्सेज. एज यू जस्ट सजेस्टेड, लाइब्रेरी इज़ वन ऑफ द फंक्शनल थिंग्स ओवर हियर एट बेरी यूनिवर्सिटी, और देर थाउजेंड्स ऑफ बुक्स रिलेटेड टू इस्लामिक स्टडीज़ एंड अदर डिसिप्लिन एज वेल, एंड ऑब्वियसली रिसर्चेज आर बींग डन ऑन डे टू डे बेसिस. तो वो जो रिसोर्सेज हैं वो ऑनलाइन अवेलेबल होती हैं. सो व्हाट द यूनिवर्सिटी इज़ डन इज देव गॉट सब्सक्रिप्शन फॉर ऑल दीज नॉट ओपन एक्सेस आर्टिकल्स, तो वो स्टूडेंट्स को उन प्लेटफॉर्म पर यूनिवर्सिटी के थ्रू एक्सेस हो जाता है. अदरवाइज दे विल हैव टू पे अ होलसम अमाउंट ऑफ फीस और पेमेंट इन ऑर्डर टू गेट द एक्सेस. इसके अलावा वी हैव लैंग्वेज लैब्स, वी हैव रिसोर्सेज लाइक ये BUTV है, मीडिया का पूरा सेटअप है वेयर वी स्टूडेंट्स कैन एक्सप्लोर देयर hobbies and interest as well. So it's about okay, there are a lot of things that the student can explore to learn. Ma'am, if you could continue what sir mentioned ke exposure zaruri hota hai different things ke liye, to studies ko leke jo students hain wo extra curricular agar manage kar sake to Berea University unko kya kya options deti hai? Dekhiye, formal education ke sath hum nisabi sargarmiyan jise hum other curriculum activities kehte hain hona bahut zaruri hai, jo students ke mind ko nourish aur refresh karne ke liye bahut zaruri hai. तो बहरिया यूनिवर्सिटी कराची कैंपस ऑफर डिफरेंट सोसाइटीज़ एंड डिफरेंट क्लब एज़ वेल दैट कम्स अंडर स्टूडेंट सपोर्ट सेंटर, इन शॉर्ट वी से SSC. ड्रामेटिक, वी हैव ड्रामेटिक क्लब, वी हैव इवेंट मैनेजमेंट क्लब, वी हैव डिबेटिंग क्लब, वी हैव मीडिया क्लब एज वेल. सो स्टूडेंट कैन बी अ पार्ट एज अ वॉलेंटियर एंड दे कैन ऑल्सो टेक पार्ट एज अ पार्टिसिपेंट इन दीज ऑर्गेनाइजेशन एज वेल. अच्छा, दीज आर द अदर करिकुलम एक्टिविटीज. If we talk about the academic activities, so our faculty members during the semester organize different seminars, symposiums, workshops and conferences as well. In these conferences some international speakers are invited. So with all these, you know, you can say that with all these academic activities students can learn many things or they can get many national or international exposure. So this is, you can say that BS program at BUKC is with full of many things. And ma'am, जैसे सर ने शुरू में बताया कि हमारे पास students जो हैं वो मदरसा से भी आ रहे होते हैं, university background से भी आ रहे होते हैं, तो how do you cater students from diverse backgrounds? So we have, for this purpose we have designed and we have designed the whole course that is called the deficiency courses. Some students they have if they have the English background OLA well, so they don't know the Arabic. So in summers we organize or we design the Arabic language course for those students, and those students who come from the madrasas background, so they have the language barrier of English. So we organize in summers English courses, academic English language courses for those students who are not able to perform well in their semester. So with the help of these courses, if they attend, so their performance can be good before as they got admission. कुछ डिफ़िकल्टीज हैं जैसे मैम ने समझाया इंग्लिश और उर्दू को लेके, उनको आप लोग टीचिंग स्टाइल में जो है वो कैसे अकोमोडेट करते हैं? इट्स वेरी इंटरेस्टिंग बिकॉज वी हैव स्टूडेंट्स कमिंग फ्रॉम डिवर्स बैकग्राउंड, मदरसा से भी आ रहे हैं, स्कूल से भी आ रहे हैं. इट्स नॉट लाइक दैट कि मदरसे से आएगा तो उसको इंग्लिश नहीं आएगी. देर आर सर्टन डेफिशेंसीज इन पीपल कमिंग फ्रॉम स्कूल एज वेल. सो द आइडिया इज़ कि इट्स नॉट जस्ट द लैंग्वेज बैरियर, ये सिर्फ बात करने की बात नहीं है, बात समझाने की. It's sometimes being a teacher we know that there are a lot of different pedagogies that we have to apply in the class. And Berea University offers a lot of different facilities for us in order to change the environment if this environment is not suitable.
सो वी हैव पीपल कमिंग फ्रॉम आउटसाइड समटाइम्स द टीचर इज नॉट लाइक एक एक ही टीचर को सुनकर स्टूडेंट्स लाइक दे हैव बोर्ड हो जाते हैं सो वॉट दे हैव द चेंज ऑफ फ्लेवर चेंज ऑफ टेस्ट वी हैव लैंग्वेज लैब्स वी हैव डिफरेंट सेटिंग्स टू लर्न तो होता ये है कि लैंग्वेज की चेंज से भी बच्चा सीख लेता है बायलिंगुअल टीचर्स हैं मल्टीलिंगुअल टीचर्स हैं वो पॉइंट थ्रू हो जाता है इसके अलावा अगर एनवायरनमेंट और सेटिंग चेंज करनी पड़े फॉर द क्लासरूम इट इज़ आल्सो पॉसिबल गेस्ट सेशंस भी होते हैं जैसे आपने बताया तो वो आके समझाते होंगे सर एक चीज़ जो है वो ये है कि जैसे मैं एमएस स्टूडेंट हूँ तो अब इस्लामिक स्टडीज़ में करियर अपॉर्चुनिटीज़ क्या है हमारे लिए ग्रेजुएशन के बाद दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट ये समझना सबके लिए बहुत ज़रूरी है रीज़न बीइंग के समटाइम्स इट सीम्स लाइक कि दिस इज़ जस्ट एन ऑर्डिनरी इस्लामिया प्रोग्राम बट वेन यू कम टू द यूनिवर्सिटी लेवल हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एंड अकॉर्डिंग टू द न्यू एच ई सी पॉलिसी जो अब कोर्सेज डिज़ाइन हुए हैं बी इस्लामिक स्टडीज़ लेट्स से तो ये एक मल्टी डिसिप्लिनरी इंटर डिसिप्लिनरी कोर्स है सो इट डज़ नॉट मेक स्टूडेंट्स वाइबल फॉर जस्ट वन साइड ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ दैट्स मिसने अभी जिक्र किया वी हैव मैरिटाइम वी हैव इकोनॉमिक्स वी हैव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वी हैव आई टी वी हैव साइकोलॉजी वी हैव हलाल इंडस्ट्री वी हैव हलाल टूरिज्म देर लॉट ऑफ डिफरेंट फील्ड्स दैट आर कमिंग अप इवन अभी हम देख रहे हैं कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर देर इज़ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ कमिंग अप फॉर द ग्रेजुएट्स ऑफ इस्लाम जिन्होंने शरिया पढ़ी है जिन्होंने इसके अंदर एक्सपर्टीज़ हासिल की है वी हैव अपॉर्चुनिटीज़ इन हलाल फूड इंडस्ट्री एंड हलाल टूरिज़म इंडस्ट्री एंड सस्टेनेबिलिटी एंड वी हैव ये सारे इंटरनेशनल स्कोप्स हैं इट्स नॉट जस्ट अबाउट कि एक स्टूडेंट बी इस्लामिक स्टडीज़ करेगा सो विल बी स्टक इन पाकिस्तान इट्स नॉट जस्ट लाइक दैट वो अब्रॉड के अंदर भी लॉट ऑफ डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ बिकॉज पीपल आर वर्किंग ऑन ओरिएंटलिज्म पीपल आर वर्किंग ऑन तफसीर पीपल आर वर्किंग ऑन ट्रांसलेशंस पीपल आर वर्किंग ऑन मैन्युस्क्रिप्ट्स जर्नलिज्म है आपके पास एनजीओस काम कर रही हैं यू हैव यूनाइटेड नेशंस देयर आर पेयरिंग अप विद दी इंस्टीट्यूशंस ऑर्गेनाइजेशंस ये तमाम करियर्स जो हैं दिस आर ओपन फॉर स्टूडेंट्स ऑफ इस्लामिक स्टडीज़ तो ऐसा नहीं समझना चाहिए कि इट्स जस्ट वन स्ट्रीम एंड देन यू विल गेट स्टक सोशल साइंसेस के अंदर पूरी फील्ड ह्यूमैनिटीज़ की जिस तरह डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं इफ़ अ स्टूडेंट हैज़ इंटरेस्ट इन मैथ्स और कंप्यूटर साइंस और अदर सब्जेक्ट्स ही कैन ऑप्ट फॉर दैट ऑब्वियसली इन डिफरेंट वैराइटीज़ तो इंशाल्लाह बी इस्लामिक स्टडीज़ करने के बाद विल हैव अ लॉट ऑफ डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ बेसिकली आपका मल्टी डिसिप्लिनरी से मतलब ये था कि बी एस इस्लामिक प्रोग्राम में सब कुछ ही पढ़ाया जा रहा होता है और आपके पास टीचर्स बनने के अलावा भी वेरियस फैकल्टी यस ऑब्वियसली ऑप्शंस हैं और करियर ऑप्शंस जी जी मैम इस प्रोग्राम के फ्यूचर प्रोस्पेक्टिव्स क्या हैं वी होप दैट दिस प्रोग्राम विल रन सक्सेसफुली बी एस प्रोग्राम लीड्स टू एम एस एम एस लीड्स टू पी एच डी एंड पी एच डी लीड्स टू पोस्ट डॉक करने के लिए आप दुनिया के किसी भी खत्ते में जा सकते हैं क्योंकि ये इंटरनेशनल डिग्री होती है और जो बीएस प्रोग्राम है इस सब्जेक्ट की अवेलेबल है हमारे यहाँ सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन है हमारे यहाँ फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन है एंड दे ऑफर लेक्चरर्स सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट एज वेल बीपीएस 17 सो स्टूडेंट्स आर एलिजिबल टू अप्लाई दिस आफ्टर गेटिंग दिस डिग्री और उसके बाद हमारे यहाँ मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ हैं पूरे पाकिस्तान में हर यूनिवर्सिटी में इस्लामियात का डिपार्टमेंट कंपलसरी है तो उस कंपलसरी डिपार्टमेंट के लिए टीचर्स चाहिए होते हैं अगर हम बात करें अपनी एग्जांपल को देखते हुए तो हम भी जो क्वालिफाई किए हमारी डिग्री हमारे काम आई तो कोई भी चीज़ या बीएस प्रोग्राम इस तरह का नहीं है कि आप इसके बारे में ये सोचें कि ये मुझे बैक क्या करेगी या ये इसका मुझे फ़ायदा क्या है तो फ़ायदा इसका एक तो है कि आपकी शख्सियत साजी भी बेहतरीन तरीके से और रेफरेंस के साथ हो रही है और आप दूसरों को गाइड अच्छे तरीके से कर सकते हैं इस्लामी तालीमात के हवाले से और दूसरा इसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए खुली हुई हैं और आप बहुत बाइज़त तरीके से माशरे में अपनी जो भी आपकी माशी सरगर्मियाँ हैं उनको आप बहाल कर सकते हैं तो इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं बीएस और एमएस इस्लामिक प्रोग्राम दोनों ही जो है उनका स्कोप माशाल्लाह बहुत स्कोप अच्छा है नज़र आ रहा पूरे पाकिस्तान में है और दुनिया भर में है और बहुत बड़ा भी है जज़ाकअल्लाह मैम थैंक यू सर ये बहुत इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल रहा है To learn more about our admissions, announcements, deadlines, and happenings at Bheria University, please visit our social media pages and our official website. I would now like to thank our esteemed guests. Thank you, ma'am. Thank you, sir. आप लोगों ने इतना कीमती वक्त निकाला और हमारी जो है वो इतनी अच्छे से रहनुमाई फरमाई. Welcome. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Rabbe zidni ilma. Ya Allah, हमारे इल्म में इजाफा अता फरमाइए. उम्मीद है कि ये सेशन आप लोगों के लिए मालूमाती रहा हो.
जज़ाकअल्लाह। बीयूटीवी कराची।